अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू दावत फ़ातिमा। तो आज हम बनाने वाले हैं जिंजर हेल्दी टी, जो हमारे खांसी ज़ुकाम या फिर वेट लॉस के लिए बहुत ही ज़्यादा मुफीद है। जिंजर टी बनाने के लिए हमें सबसे पहले अदरक की ज़रूरत होगी। अदरक का इतना सा आप टुकड़ा लेके उसको कूट लें, मोटा सा कूटना, ज़्यादा बारीक उसको नहीं कूटना। एक पतीली लें और उसमें 1.5 गिलास पानी शामिल करें। आप गिलास आपने बड़े वाला लेना है। ये कहवा 3 से 4 लोगों के लिए बन रहा है। में टेस्ट के लिए गुड़ शामिल करें। अगर शुगर के मरीज़ है तो वो गुड़ को स्किप भी कर सकते हैं। और अब इसमें आप अदरक ऐड करें। एक लहसुन लेंगे और उसको हम लोग स्लाइस में कट कर लेंगे। आप इन चीज़ों को अच्छे से एक दफ़ा मिक्स कर लें। अब हम इसमें एक दालचीनी का टुकड़ा शामिल करेंगे और साथ ही फिर हम लोग इसमें ज़ीरा, सौंफ और अजवाइन शामिल करेंगे। ये सब चीज़ों की क्वांटिटी, एक जो छोटी चम्मच होती है उसका चौथाई हिस्सा हम लोगों ने शामिल करनी है, ज़्यादा शामिल नहीं करनी हमने। फिर अब इसे अच्छे से मिक्स कर लें। 3 से 4 उबाले आने तक इसको पकाएं और फिर चूल्हा बंद कर दें। यह आप एक दिन में एक बार ये टी आप दिन में एक बार पी सकते हैं। जज़ाकल्लाह।